ब्रांड आहूजा, मॉडल SSB80M। ये एम्पलीफायर फिल एंड शॉर्ट कंडीशन में है। पहले तो इसका फुल ब्रिज रेक्टिफायर चेक कर लेते हैं। चलिए इसको मल्टीमीटर से टेस्ट कर लेते हैं। ये रेक्टिफायर फिल एंड शॉर्ट है। चलिए इसको चेंज करते हैं और देखते हैं इसका प्रॉब्लम क्या है। डायोड को रिप्लेस कर दिया। डायोड रिप्लेस करने के बाद इसमें लो साउंड का फॉल्ट आ रहा है। इसका प्री एम्पलीफायर सर्किट चेक करके देख लिया। प्री एम्पलीफायर सर्किट ओके है। इस बोर्ड का हर एक ट्रांजिस्टर, हर एक रेजिस्टर, हर एक डायोड, सब कंपोनेंट को चेक करके देख लिया, फिर भी लो साउंड का इशू आ रहा है। अब इसका मेन ट्रांजिस्टर को चेक करके देखते हैं कि क्या रिजल्ट आ रहा है। ये दोनों ही ट्रांजिस्टर फॉल्टी हैं। इस दोनों ट्रांजिस्टर का बेस इमीटर शॉर्ट है। चलिए न्यू ट्रांजिस्टर इंस्टॉल करके देखते हैं। मैंने दोनों ट्रांजिस्टर का बेस वोल्टेज भी चेक कर लिया, 0.6 वोल्ट। चलिए अब टेस्ट करके देखते हैं। इसके ट्रांजिस्टर में ही फॉल्ट था। ट्रांजिस्टर लगाने के बाद इसका साउंड क्लियर और गेन भी ठीक ठाक आ रहा है। प्रॉब्लम इज सॉल्व्ड। थैंक यू फॉर वॉचिंग। सी यू इन द नेक्स्ट वन।